दर्द है ये? नहीं ना, वैसा दर्द नहीं है, बस अभी तो क्या है कि 9-10 दिन से लगातार ट्रैवल ही कर रहे थे। अच्छा अच्छा। 3-4 हज़ार किलोमीटर का ट्रैवल था। बॉडी अकड़ा हुआ लग रहा है। इधर इधर ठीक है। मतलब वैसा जो ट्रैवल वाला गाड़ी चलाने वाला थकान अकड़न बस वही। लंबा सांस लीजिए, बट छोड़ दीजिए बॉडी को। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। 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 छोटी सी लड़की थी। हाँ जान। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। देख रहे हैं इनका चमड़ी ऐसे, ये ऐसे रखिएगा, ठीक है। तो अच्छे से पकड़ के रखिएगा जो। छोड़िए, ढीला छोड़िए। हाँ, आने दीजिए, बस इसको ढीला छोड़ दीजिए। लंबा सांस लीजिए, वो छोड़िए। ढीला छोड़िए बॉडी को। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। और आगे पहले आगे आइए, फिर पकड़िए दोबारा। ऐसे ऐसे, ठीक है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। और लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। अच्छा। हाँ, 3 बार कराते ना, तब हम सोच रहे थे कि बढ़ेगा। चलिए ऊपर जाइए, ऊपर जाइए। बस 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 बस। देखिए आपका भी अलाइनमेंट गड़बड़ाया हुआ है। कितना गड़ा हुआ है देखिए। देखिए, ठीक है। गाड़ी जैसा सर्विसिंग कराते हैं। हम लोग आजकल बच्चा लोग ही बूढ़ा है। ढीला छोड़ दीजिएगा, ठीक है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। इधर से लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। आया ना? करोट लेकर उठिएगा, उठ जाइए।
आ जाए नीचे। देखिए तो आएगा, 2-3 बार करवाइएगा ना। हाँ। ज़्यादा आ जाएगा, 2-3 बार करवाइएगा तो ज़्यादा आ जाएगा। हाँ, अभी तो है। हल्का लग रहा है। हाँ, देखिए अब कैसा लग रहा है बॉडी में? हल्का लग रहा है और वो सिर्फ सीधा सीधा लग रहा है। लग रहा है ऐसा लग रहा होगा पहले, अब ऐसा लग रहा है। अब थोड़ा ऐसा लग रहा है, मतलब अब ऐसा करने में कंफर्टेबल लग रहा है ना। फिर पहले ऐसे करते भी थे तो थोड़ा सही से हो जाता था, अब थोड़ा ऐसा है। वो एडजस्ट हो गया ना जगह पे, चला गया। चलिए धन्यवाद। 2-3 दिन बाद फिर आना होगा, चौथा दिन ना? चौथा दिन बाद 3 दिन छोड़ करके।